हेलो माय चटपटर, कैसे हो आप लोग? आई होप यू आर फाइन। देखिए, आज हम आपके लिए क्या ले आए हैं। ए फॉर एप्पल। वाओ, कितना प्यारा है ये देखो, कितने सारे ब्रशेस हैं, कितने सारे कलर्स हैं। वाओ, ये कलर है, ये कलर है। चलो सबसे पहले इसको बनाते हैं। ओके, इसको हम रख देते हैं साइड में इधर। ओके, चलो आप इधर बैठ जाओ और स्टार्ट करते हैं। ए फॉर एप्पल। वाओ, देखो दोस्तों, इसको ना, ये डॉट डॉट जो है, इसको तो इसको रखते हैं,